ट्रैक्टर फसा खलोता है ते पता नहीं निकलो ऐसी बल्कि ਹੁਣ ਆ ਗਿਆ ਸਾਂ ਬੱਠੇ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜੁਮਾਤੁਲ ਮੁਬਾਰਕ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੇ ਦੂਜਾ ਰੋਜ਼ਾ ਹੀ ਖੈਰ ਮੈਂ ਤਾਂ ਦੂਜਾ ਰੋਜ਼ਾ ਵੀ ਰੱਖਾ ਕੋਨੀ ਕਿਉਂਕਿ ਕੱਲ ਦਾ ਮੇਰਾ ਬੀਬੀ ਥੋੜਾ ਲੋ ਥੀ ਗਿਆ ਤੇ ਸਿਰ ਦਰਦ ਹੈ ਤੇ ਅੱਜ ਸਪੈਸ਼ਲ ਮੈਂ ਡਾਕਟਰ ਕੋਲ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਡੀਸਨ ਗੈਨ ਤੇ ਆਇਆ ਤੇ ਖੈਰ अगू भी रोजे हैं इंशाल्लाह ताला को रखसा अल्लाह खैर आने तो कल तू बात दोबारा स्टार्ट कर दे पे क्योंकि ऐत की नीयत की थी भी सारे रखसा पहले रोजे ते तबीयत खराब थी गई चलो कौन खैर है अल्लाह खैर कर सी आज दूजा रोजे तो कल अल्हम्दुलिल्लाह इंशाल्लाह रोजा बात रखने अल्लाह खैर आने सी ते हुण माशाल्लाह जुम्मतुल मुबारक दा नहीं आई जुम्मा पढ़ा ते वलावा असां आ गया पेट्रोल पंप दे उत्ते ते ईद दी शॉपिंग की थी ठीक है वो भी असां आई दे टेलर साहब तो एम ए टेलर तो बुच्चे की ते उसको गए हो सके यार सारी भी वीडियो बढ़ा के चार मैं कि तू कपड़े सिलाई मेरे घर हफ्ते दे विच ते तेरी मैं वीडियो जेड़ी ना चार सा जेड़ा मैं घिनोना सा ना हफ्ते तो बाद हो सके ठीक हो गया मैं कि चलो जी अच्छी सिलाई कर दे ते सारे कोल जेड़ा टेलर बैठे वो भी खैर सही सिलाई कर दे ते उस वो बात अपनी मर्जी दा मालिक दरवेश बंदा है ठीक है वो बात आदे यार तुसां जेड़े तेरे अगे दे जिन्हें कपड़े सिलाई थे उन्हें ना खैर मैं तो उन्हें ना कर सकदा मैं अपने तौर ते कर सा उस कोल भी जेड़े सूट आना असां करवाएं सिलाई ठीक है बाकी असां उडू सिलाई कराएं चा ते चलो जी बाहर निकलदे हां चलो जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम चलो जी मौसम भी बड़ा साफ सुथरा मौसम इतू सूरज आए हाय हाय अच्छा जी दूजा डी ते सुबह सुबह ना अचानक धुंध आ वेंदी मौसम भी बड़ा प्यारा है तो आज तक करते पे इतना ही व्लॉग स्टार्ट जी अस्सलाम वालेकुम वेलकम बैक टू माय न्यू ब्रांड व्लॉग आज तक करते पे व्लॉग स्टार्ट तुसां दे पैसे सारा यूट्यूब चैनल खालिद वान ऑफिशियल जल्दी ना लाइक मारो कमेंट्स मारो सब्सक्राइब करना बेल आइकन जरूर प्रेस करो अच्छा जी आज इस दरख्त दे थोड़ा दसना ये दरख्त दे पे एनो केड़ी याद है या पता नहीं यार लफ्ज़ दा मेरे को पूरे दा नहीं पता था ना बूटे दा ना दा सही मेरे को पता है मैं तो किन्ने जो दस देवां ते ये आदर भी बूटा ये महंगा बना होंदा है ठीक है ना इसे ये मेरे ख्याल फुटां के हिसाब न ढींदा पता नहीं 1000 रुपये या 500 रुपये फुट इदा ढींदा है एडा महंगा बूट है खैर ये हुण सस्ता थी वने ते नहीं पता लगदा अजकल भी सस्ती शहर थी वने महंगी थी वने यकदम चाही वेंदी फसलां भी थोड़ियां दिखा देवां पिछों क्योंकि कणकां जेहड़ियां न ओह अल्हम्दुलिल्लाह थोड़ियां बस एक दो महीने रह गए ते वलावा ते कणक जेहड़ी है ओह पक वैसी ठीक है सामने तुम चेक करते पे इत्थे दरख्त लाया ठीक है रोड दे परले पासे ते ओह सामने दुकाना दे कोल भी दरख्त लाए क्योंकि यार दरख्त लाए करो आप ही अगू गर्मियां दे बावना उन्होंने लंघदा टपदा कोई मुसाफिर बाई थींदा ते साई झट साई कट गिंदा ठीक है ना दरख्त शरख्त यार लाए करो मेहरबानी की करो माशाल्लाह जी माशाल्लाह आय हाय हाय तला साहब बना चैकिंग करते होते हैं कणक दी क्योंकि कणक दी चैकिंग लाजमी होती है क्योंकि क्या जहाँ कप्पी न पई होवे बात फेरा तो मारना पौंदा है ना ओए होए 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 वाह जी वाह ट्रैक्टर फसा खलोता है ते पता नहीं निकलो ऐसी बल्कि निकलो वैसी असा निकलने सारे को टाइम को नहीं अगू रोजे का टाइम थे खलोता है बाबू बात खास कहने बा शुक्र मेला होसी सारे को टाइम थोड़ा ही माजरत ना पूरी वीडियो तो ना दिखा सके मेहरबानी करके एक्सेप्ट कर जितनी भी वीडियो है सारी ठीक है ना ओए ओए तेरी ओए ये जी स्पीड पे जाई यार अरे माशाल्लाह पिछू पिछू डाला है जी आए हाय हाय शहजादा अच्छा विचे जेड़े बात चलाउण दी फीलिंग है ना उसे होर मजे न ते बात जेले रोड ते वेंदा पिया उसे होर मजे न पिछू पिछू आंदा पिया को मैं दूजी गड्डी ते वेंदा पिया ते माशाल्लाह हुण नमाज अदा कीती है नमाज अदा करते असां हुण निकलदे पेट्रोल पंप दी ठीक है ते बराबर ओके जी व्लॉग तो करदे हैं इत्थे ही एंड अल्लाह हाफिज लाइक करना कमेंट्स करना सब्सक्राइब करना बेल आइकन जरूर प्रेस करना नवे व्लॉग में मिलसान नवे इंटरेस्टिंग वीडियो दे